कैसा कर सकते हैं सबवे सफर हैक। सी माई स्टेप्स। पहले सब्सक्राइब और कमेंट और लाइक कीजिए, नहीं तो बाद में आप भूल जाएंगे। देखिए मेरा स्टेप्स। ये जो एंड्रॉयड ऐप लिखा है उसको क्लिक कीजिए, फिर आपको लिखा रहेगा डाउनलोड। मैं डाउनलोड नहीं करने वाला हूँ क्योंकि मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है। फिर उस वो ऐप ऐसा रहेगा, AC फिर ये जाके इंस्टॉल कीजिए। फिर आपका डाउनलोड होने के बाद इधर ओपन कर देना। ओपन होने के बाद ऐसा कुछ रहेगा। पर आपको कॉइन्स और की नहीं बढ़ने वाला, बस आपका मतलब मी में जाके सारे स्केट्स, सारे इंसान वगैरह ये सब मिल गए। देखिए सब मिल गया। अब स्केट्स देखिए, अब बोर्ड्स देखिए सारे मिल गए। फ्रेंड्स यह फेक नहीं है, रियल वीडियो है। बस डू माई स्टेप्स एंड डू लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब। थैंक यू।